रेल की पटरी के पास टूटा हुआ आम का पेड़ पड़ा है और उसके सामने किसान और तोता रो रहे हैं। यही किसान और यही तोता कभी इसी जगह आम का एक छोटा सा पौधा लगाते हैं। किसान रोज उस पौधे में मेहनत से पानी डालता है। धीरे धीरे पौधा बड़ा होकर एक मजबूत आम का पेड़ बन जाता है। पेड़ पर बहुत सारे आम लग जाते हैं। किसान और तोता बहुत खुश होते हैं। लेकिन एक दिन तेज रफ्तार ट्रेन आती है और आम के पेड़ से टकरा जाती है। पेड़ टूटकर जमीन पर गिर जाता है। किसान और तोता फिर से रोने लगते हैं और तभी समझ आता है कि मेहनत सही थी, लेकिन जगह गलत थी।